Assalamu alaikum and good morning students, how are you all? I do hope that you all are doing very well. So now today I'm going to teach you your book of English, belongs to Oxford book 6, and I'm going to solve the exercise of chapter number 2, the ransom of Red Chief. Yes, here I'm going to open the page number 21 and I'm going to solve the question number 2 for all of you. And I'm going to solve this question on whiteboard so it will be easy for you to understand that. So in the question number 2, we will be able to learn, look at these sentences from the passage and change them into correct English. So now you can understand that I'm going to teach you the correct English of the given sentences. Here. So I'm going to read first the wrong sentence of English and then I will teach you the right sentence of the English, the correct one. Bill and me had about $600. As we know very well that we cannot use the word me here, so I'm going to convert in the word I. So the correct sentence would be Bill and I had about $600. The next sentence is I was shod like a horse. Now you can easily sense it that we cannot write here rode, so I'm going to convert in third form and it would be like this, I was ridden like a horse. The third sentence is on your book, the sentence number C you can see easily, ain't it awful Sam? So you can see that the person who is talking is single one, so we can't use it here and, so I'm going to convert in isn't it. So the sentence would be in correct form, isn't it awful Sam? The last sentence is the sentence number D on your book, page number 21, you will able to read that sand ain't edible. And now I'm going to correct this. The correct sentence is sand isn't edible. So I'm going to turn the page number 22 and I will teach you the next question of that page. So I'm going to solve the question number 1. Here I'm putting your book. So you can see, write the following sentences in your exercise book, putting a box or a bracket around the subjects and align the under the predicate. So I'm going to tell you that we have to put a bracket around the subject and underline the predicate. So subject is the thing on which we are talking or working about, and the remaining sentences we can call it predicate. So Bill rose slowly. Here the sentence Bill is subject and rose slowly is the predicate. In sentence B, be good Johnny. Here the word Johnny is subject. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इसमें कोई ऐसी चीज़ या शख्स जिस पे काम हो रहा हो उसको सब्जेक्ट कहा जाता है और जो जुमला उसका रिमेनिंग होता है उसको प्रेडिकेट बोला जाता है, जिसकी मिसाल मैंने आपको ऊपर भी दी है, दोबारा से मैं इसको दोहराती चलूँगी. बी गुड जॉनी, इस सेंटेंस पे जॉनी जो है वो सब्जेक्ट है और बी गुड प्रेडिकेट है. इन सेंटेंस सी वी कैन से नाउ आई वॉन्ट यू टू गो होम. यहाँ हम देख सकते हैं कि आई जिसको मैंने इन ब्रैकेट किया हुआ है ये सब्जेक्ट है और जो बकाया सेंटेंस है, जो रिमेनिंग सेंटेंस है, इसको हम प्रेडिकेट कहेंगे. नेक्स्ट सेंटेंस है नोबडी गॉट एनी स्लीप बिकॉज ऑफ द नॉइज, कि कोई भी नहीं सो सका शोर की वजह से. तो यहाँ पे सब्जेक्ट हम किसे देखते हैं कि कौन नहीं सो पाया? जी डेफिनेटली नोबडी, किसी भी, कोई भी नहीं सो पाया, क्योंकि हम कोई भी नहीं की बात कर रहे हैं, कोई भी सो नहीं पाया. तो कोई भी जो है वो सब्जेक्ट है और रिमेनिंग सेंटेंस प्रेडिकेट है. जस्ट डू इट, जैसा कि आप जानते हैं कमांड है, इसमें किसी को कोई कमांड दी जा रही है, कोई काम करने का हुक्म दिया जा रहा है, तो जो यू है इसमें हिडन है, इसलिए हम इसमें आप कह सकते हैं कि यू इज़ अ हिडन सब्जेक्ट एंड जस्ट डू इट इज़ अ प्रेडिकेट. जी अब हम चलते हैं टुवर्ड्स द क्वेश्चन नंबर 2. एड सूटेबल सब्जेक्ट्स टू द फॉलोइंग सो दैट दे बिकम कंप्लीट सेंटेंस. यहाँ पे हमने सूटेबल सब्जेक्ट्स लगाने हैं. सब्जेक्ट में आपको ऊपर बता चुकी हूँ किसे कहा जाता है, वो लगाने हैं ताकि आपका जो सेंटेंस है वो कंप्लीट हो सके. तो सेंटेंस नंबर ए हम स्टार्ट करते हैं. दे एम्बल्ड डाउन द रोड. दे एम्बल्ड डाउन द रोड. यू कैन यूज़ अनदर सब्जेक्ट एज वेल इफ़ यू फील एंड द सब्जेक्ट इज सूटेबल फॉर हेयर. नेक्स्ट सेंटेंस एट द एंड ऑफ द डे ही स्ट्रेच्स आउट इन हिज चेयर. At the end of the day, you can put any name here or anything else you feel that it is suitable, you can put here, write down. And the sentence C, in the large mansion lies a sword.
यहाँ पे भी हम एक सब्जेक्ट लगाएंगे, तो यहाँ पे हम वर्ड को एक सब्जेक्ट के तौर पर लिखते हैं. When they arrived, they looked astonished. यहाँ पे मैंने दे को एज सब्जेक्ट लिखा है. आप यहाँ पे अगर आप समझते हैं कि कुछ और सब्जेक्ट सूटेबल है तो आप वो लगा सकते हैं, लेकिन द टर्म और कंडीशन इज कि वो सब्जेक्ट ही होना चाहिए. द डॉग चेज्ड द कैट्स, द हेयर इज द सब्जेक्ट इज द डॉग्स. द सर्वेंट क्लीन्ड अप द मेस, हेयर द सर्वेंट इज द सब्जेक्ट विच इज डूइंग द प्रेडिकेट समथिंग. सो स्टूडेंट्स, हमने अभी आपके सामने आपको सब्जेक्ट्स और प्रेडिकेट्स के बारे में बताया. मैं एट द एंड दोबारा इसको दोहराती चलती हूँ ताकि आप इसको समझने में आपको इससे मुश्किल ना पेश आए. सो आई वॉज सेइंग दैट व्हेन यू आर गोइंग टू द थिंग द सब द प्लेस और समथिंग एल्स यू आर गोइंग टू टॉक अबाउट, जिसके बारे में आप बात करने जा रहे हैं, उसको सब्जेक्ट कहा जाता है इंग्लिश में. और उसका जो बकाया या रिमेनिंग सेंटेंस होता है उसको प्रेडिकेट कहा जाता है, जिसकी कुछ मिसालें हमने क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 में आपको पढ़ाई हैं. इनको अपनी नोटबुक्स पे भी नोट कीजिए और इसको याद करके इसकी मश्क भी करें. लर्न एंड प्रैक्टिस ऑल दिस वर्क ऑन योर नोटबुक्स, ऑन योर रफ नोटबुक्स एज वेल, एंड ड्रिल इट सो इट वुड बी अ ईजियर टास्क फॉर यू. टेक अ लॉट ऑफ केयर ऑफ योर सेल्फ. अल्लाह हाफिज़.